Now next sum. Sixth is over, no? Yes. Seventh is also over. Yes. A person fires 5 shots at a target. The probability that the shot will hit the target is 4/5. Find the probability that target is hit exactly 2 times. At least once. All 5 times. Now what's the chance of hitting the target? 4/5. Let him shoot once. Okay? Yes. 5 baar shoot mat karo. 1 time, no? Yes. Hits. 4/5. And does not hit. Hit ki chance kya hai? 4/5. This is P, this is Q. Now you want, when you are doing N is equal to how many times? 5 star hit. तो हो सकता है एक भी नहीं लगे, चाहे तुम लोग 4 में से 5 बार करते हो, लेकिन हो सकता है उस समय 5 में से 1 भी नहीं लगे। 2, 3, 4, 5 है ना, ऐसे मत बोलना 5 में से 4 बार लगता है, ऐसा नहीं है। ऐसे तुम लोग की चांस है 4/4 out of 5, लेकिन उस दिन नहीं भी हो सकता है। हाँ, उस दिन एक भी नहीं लगे, हो सकता है उस दिन 5 भी लग सकते हैं। नाउ पी ऑफ यू वॉन्ट 2 सक्सेस, नो दैट विल बी 5c2, 4/5 is to 2, 1/5 is to 3. This will become 5 is to 5. 3125, which is 10 into 16 into 1. 160 upon 3, 125. Okay. Second, क्या पूछा है? At least once. Now, at least once मतलब क्या है? ये सब चाहिए? Yes. हाँ? Yes. ये सब चाहिए? Yes. इतना बहुत टाइम लगेगा? सो पी ऑफ आर इज इक्वल टू 0 नहीं हिट करता है, हाँ, ये कैलकुलेट कर रहे हैं। हाँ, दैट इज 5c0 4/5 is to 0 1/5 is to 5, सो दिस बिकम्स 1/5 is to 5. ओके, नाउ पी ऑफ आर इज greater than or equal to will be 1 minus 1 upon 3125, no? Yes. This is 1/3125. Yes. बाकी लोगों का क्या होगा? 3124/3. This is 3124/3125. Second क्या बोला है? Third? All five times. P of R is equal to 5, that is 5C5 into 3125, 1 into this is 1, 4 is to 5, that is 1024 upon 3125. Do it. Okay, done. Follow this? Yes, sir. Now ninth one, 20% of the workers in a factory are females. 6 workers are selected at random. Find the probability that at least 2 female workers on the committee. 6 are selected. Now, if you select 1, तो फीमेल की चांस क्या है? If you select 1, if you select 1 worker, तो फीमेल की चांस क्या है? 20%, that is 2/10, that is 1/5. Now female, not a female, will be 4/5. This is P, this is Q. Now how many workers you are doing? Selecting 6 times. So N is equal to 6. Now it is quite possible that you may get all 6 females.
you may get no female. Okay, so you may get 1 female, 2 female, 3 female, 4 female, 5 female or 6 female. Now how many females you want? At least 2 means 2, 3, 4, 5, 6. No, it will be very long route. P of R is equal to no female, no? Yes. That is 6C0, 1 by 5 raised to 0, 4 by 5 raised to 6. 5 raised to 6 कितना आएगा? 1 5 6 to 5. 1 5 6 to 5 and 4 raised to 6, this is 1, this is 4 1 4096. P of R is equal to 1. Four by five raised to five. That is 1 5 6 to 5. That is 1024 into 6. 6144. इन दोनों का टोटल करेंगे तो क्या होगा? 1024. 10. This is probability of this two, no? Yes. 0 and 1. So P of R is greater than or equal to is 1 minus 10240 upon 1 by 6 to 5. Is equal to 5385 upon 1 5 6 to 5. That will be 1077 upon 3 1 2 5. Copy it. Okay. Yes, next one. Four coins are tossed simultaneously. Tenth one. If the chance that any one of the five telephone line is busy at any instant is 0.1, what is the chance that line is busy? 0.1. Chance that line is busy is 0.1. Find the instant rate. How many lines are there? 5 lines. A line is busy. Huh? Now, one line is busy. One line is busy. P is equal to 0.1. Yes. And Q is equal to 0.90. okay, now n is equal to 5, है ना? 5 lines are there. Now हो सकता है all are not busy, all are busy. No, none is busy. One is busy, two is busy, five is busy. What do you want? Answer, all 5 lines are busy. All are busy, so you want r is equal to 5, no? Yes. So it will be 5c5 into 0.1 raised to 5 into 0.9 raised to 0. It is 0.00001. है ना? Yes, sir. 0.1 एक है ना, तो 5 बार 0 आएंगे, 5 डेसिमल्स के बाद, 4 0 के बाद. ओके, देन सेकंड क्या बोला है? नॉट मोर देन 3 लाइंस. नॉट मोर देन 3 लाइंस. नॉट मोर देन 3 लाइंस आर बिजी. दिस इज अ प्रॉब्लम हियर. Not more than 3 मतलब क्या? कितने बिजी चाहिए? नहीं चाहिए. Not more than 3 आर बिजी. ये चीन, दिस इज नॉट मोर देन 3, दिस इज 3 और मोर. नॉट मोर देन 3 मतलब 3 नहीं आएगा. ओके, नॉट मोर देन 3. मोर देन 3 होता तो 4 एंड 5. पी ऑफ आर इज लेस देन 3, नो? Now P of R is equal to 0, that is 0.5 0.9 2 3 4 5 0.5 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
5904 9. P of R is equal to 1. I see 1. कितना आता है? 0.32805. 5C2 0.1 raised to 2. Add all this. 0.9 divided by 0.9 into 0.1 into 5 0.32805 M plus 0.0729. So how much you are getting? 0.59049 plus 0.32805 plus 0.0729. 0.99144. नॉट मोर देन 3 ना, क्या बोला इसने? नॉट मोर देन 3 में 3 भी आएगा. क्या बोला इसने? नॉट मोर देन 3, तो वील इंक्लूड 3 ऑल्सो. ओके, तो यर इक्वल टू आ जाएगा. Yes, that is a mistake. Okay, yeah. Not more than 3 में क्या क्या आएगा? 0, 1, 2, 3. Not, ये नहीं चाहिए. तो P of R is equal to 3. We have done that, no? No. 5C3. Into 10, 0.0081 plus 0.99999954. Okay. Or this? Four coins are tossed simultaneously. What is the probability getting what? Two heads and two tails. At least two heads. Now again, you toss one coin. Whether you do it individually, एक coin चार बार toss करो या चार coin एक बार toss करो. स्टोरी वही है. सी टॉस अ कॉइन, इज़न्ट इट? हेड इज पीस,
है ना. नाउ व्हाट डू यू वांट, हाउ मेनी टाइम्स यू आर क्रॉसिंग, क्या चाहिए? फोर टाइम्स. यू वांट टू हेड्स? यस, टू हेड्स एंड टू टेल्स, तो वो एक ही बात है. तो जब दो हेड है तो अलग अलग चीजें नहीं है. टू हेड्स इज इक्वल टू टू टेल्स, सेम ही बात है. तो फिर टू हेड्स, दैट इज फोर सी टू, हाफ रेस टू टू, हाफ रेस टू टू अगेन, इट विल बी वन बाय सिक्सटीन. फोर सी टू विल बी सिक्स. फिर क्या बोला है? एटलीस्ट टू हेड्स. एटलीस्ट टू हेड्स मतलब हेड्स कितने हो सकते हैं? जीरो, वन, टू, थ्री, फोर ना. yes. तो ये नहीं चाहिए क्या? two, ये टू, एटलीस्ट टू मतलब टू थ्री फोर चलेगा ना. तो पी ऑफ टू, तो मान लो पी ऑफ आर इज इक्वल टू थ्री, क्या आएगा? फोर सी थ्री, हाफ रेस टू थ्री एंड हाफ रेस टू वन, है ना. दिस विल बी फोर, फोर बाय सिक्सटीन. पी ऑफ आर इज इक्वल टू फोर, फोर सी फोर, हाफ रेस टू फोर, हाफ रेस टू वन, हाफ रेस टू जीरो, दैट इज वन बाय सिक्सटीन. टोटल विल बी इलेवन बाय सिक्सटीन. लिखो. देन दे हैव टोल्ड एट लीस्ट वन हेड, मतलब एटलीस्ट वन हेड मतलब वन टू थ्री फोर, जीरो वन टू थ्री फोर एंड फोर नो, एटलीस्ट वन टू थ्री सब चलेगा ना. तो पी ऑफ नो हेड जीरो, फाइव सी जीरो, हाफ रेस टू जीरो, हाफ रेस टू फोर सी जीरो, वन बाय सिक्सटीन नो. P of R is greater than or equal to 1 will be 1 minus 1 by कितना आएगा? 15 by 16. Okay. ये तीनों ऐड करके आया 11 by 16. Follow this. Next one is, a dice is rolled three times. What is the probability that five comes at least one? तुमको five चाहिए, क्या चाहिए? Five. A dice is rolled how many times? Three times. Three times. तो पहले roll a dice one, हाँ? Yes. उसमें क्या चाहिए? Five चाहिए ना? Yes. Five की chance क्या? और नहीं आने की चांस? फाइव बाय सिक्स. नाउ यू आर रोलिंग हाउ मेनी टाइम्स? थ्री टाइम्स. तो फाइव कैन अपीयर जीरो टाइम, वन टाइम, टू टाइम एंड थ्री टाइम्स. तीनों टाइम फाइव आ सकता है. तुमको एटलीस्ट वन चाहिए ना. तो यू वांट दिस, दिस एंड दिस. सो पी ऑफ आर इज इक्वल टू जीरो नहीं आता है क्योंकि ये तो बहुत लेंदी हो जाएगा. वन टू थ्री करेंगे तो जीरो आएगा. तो एन इज थ्री, हाँ, थ्री सी जीरो ना. वन बाय सिक्स रेस टू जीरो, फाइव बाय सिक्स रेस टू थ्री. सिक्स रेस टू थ्री विल बी टू वन सिक्स आई थिंक. एंड थ्री सी जीरो इज वन, वन ट्वेंटी फाइव. सो पी ऑफ आर इज ग्रेटर देन इक्वल टू वन विल बी वन माइनस नाइन्टी वन बाय
4213 ना. यस ओके देन द इंसिडेंस ऑफ ऑक्यूपेशनल डिजीज इन अ इंडस्ट्री इज सच दैट द वर्कमैन हैव 20% चांस ऑफ सफरिंग फ्रॉम इट. एक आदमी को डिजीज होने की चांस क्या है वर्कर को 1/5. व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी दैट आउट ऑफ 6 वर्कमैन 4 और मोर विल हैव द डिजीज. 6 में से कितने लोग होना चाहिए 4 या ज्यादा को ना. सी अ वर्कर एक वर्कर को सेलेक्ट करो ना उसको डिजीज की चांस क्या है 1/5. इसको हम पी मानते हैं डिजीज दोनों सक्सेस मान रहे हैं अजीब बात है नॉट डिजीज को फेलियर मान रहे हैं. ठीक है क्या करें प्रॉब्लम के हालात ऐसे हैं. ओके कितने वर्कर को पूछ रहे तुम लोग 6. अब हो सकता है 6 के 6 को डिजीज हो 5 को हो 4 को हो 3 को हो 2 को हो और 1 को हो ना. yes. हमको क्या चाहिए किसको डिजीज चाहिए 4 और मोर शुड हैव डिजीज है ना. डिजीज कितने लोग होना चाहिए 4 या उससे ज्यादा लोग है ना. तो P ऑफ R इज इक्वल टू 4 क्या आएगा और ये 0 भी आएगा. ओके P ऑफ R इज इक्वल टू 4 64 1/5 is to 4 नीचे 5:6 आएगा कितना होगा 1/6 to 5 1/6 to 64 is 15 1:4 is 1 that is 240 upon 1/6 to 5 P of R is equal to 5 Okay, this is 6, that is 24 upon, is he getting this? Yes, sir. 65, 6, 1 and 4, okay. P of R is equal to 6, kya hoga? 66. Into 1/5 is to 6. Into 4/5 is to 6. Sabko disease hai na? Yes. This is 66 is 1. 1/5. 1/1/5. Now if you add all this, what do you get? 265. That is 0.01696. Okay? Yes. Yes or no? Yes. If we take what? Now here, let us do this sum first. 16th one. 5 coins are tossed how many times? 3200 times. 5 coin kitni baar fek rahe hain? 3200 times. Find the frequency of the distribution of heads and tails and tabulate the results. हाँ मीन और ये छोड़ दो ये पार्ट कैंसिल कर दो मीन दैट विल डू लेटर ऑन. ओके फाइव कॉइंस आर टॉस्ड हाउ मेनी टाइम्स 3200 ना. यहाँ पे तो कुछ बात तुम लोग ना एक कॉइन टॉस करो क्या एक कॉइन टॉस करो उसमें हेड क्या होगा पी की चांस और क्यू की चांस क्या है ना. ठीक है एक कॉइन टॉस किया. नाउ इफ यू टॉस 5 कॉइंस हाउ मेनी टाइम्स 3200 तो ये एन एन है 5 है क्या है 5. और ये 5 कॉइन तुम लोग ये 5 कॉइन है ना
एक कॉइन ही 5 कॉइन बनेगी नहीं, ये तुम लोग कितनी बार टॉस कर रहे हो, 3200 टाइम, मतलब ये समझा भैया, इसकी बात कर खाली एक की अभी, पहले तो एक कॉइन की बात कर, टॉप ओनली अवॉर्ड 1 कॉइन, हाफ एंड हाफ पी एन क्यू है ना, नाउ यू आर टॉसिंग 5 कॉइन्स, ओके, नाउ व्हेन यू टॉस 5 कॉइन्स तो व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन, नाउ हियर एन इज इक्वल टू 5, आर 0 से 5 कुछ भी हो सकता है, पी ऑफ 1 हेड, 1 हेड की चांस क्या होगी बताओ, 5c1 हाफ रेस टू 1, नहीं 0 हेड, चलो 5c0 हाफ रेस टू 5 है ना, 5c0 ये 5c0 वापस देखो, 0 हेड की चांस क्या है, 5c0 हाफ रेस टू 0 हाफ रेस टू 5 दैट इज 1/32, 1 हेड की चांस, ये हम खाली इसकी बात कर रहे हैं, इसकी ये 5 के है ना बस, 3200 टाइम्स नहीं करेंगे भैया, 5c1 हाफ रेस टू 1 हाफ रेस टू 4 टू हेड्स हाफ रेस टू 2 हाफ रेस टू 3 10/32 थ्री हेड्स फोर हेड्स टिल बी अगेन व्हाट 5/5 एंड 5 हेड्स की चांस आएगा 1/32 और टोटल विल बी 1, 6, 16 and 16, 32 by 32 दिस इज कॉल्ड प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन ये एक बार 5 कॉइन फेंकी ना 5 कॉइन्स टॉस्ड 1 टाइम तो एक टाइम में कुछ भी हो सकता है 0 हेड 1 हेड 2 हेड है ना दिस इज कॉल्ड प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन क्या Now here total is 1. Yes. But if you are going to do how many times? 3200 times करने वाले हो तो भाई एक में से 1 में से चांस क्या आउट ऑफ 1 देर इज अ चांस ऑफ 1/32 एक में से 1/32 तो 3200 में से कितना फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन विल बी 3200 into 1/32 है ना दिस इंटू दिस डिवाइड बाय 1 ना दैट इज 100 टाइम्स 5 3200 into 5/32 ना ये एक बार में से 5/32 है तो 3200 टाइम्स से कितना होगा 500 सिमिलर दिस विल बी 1000 दिस विल बी 1000 देन 500 एंड दिस इज कॉल्ड व्हाट फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन क्या बोलते इसको फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन लिखो ये अब इसमें से कैसे हम पूछेंगे लोग ये हमने इसको एक माना यूनिट पहले तो हम एक कॉइन को यूनिट मानते हैं फिर इसको यूनिट माना फिर ये जब 5300 बार हो रहा है तो हमने बोला भाई पहले एक बार 5 कॉइन फेंक ले उसके रिजल्ट देख लिया है ना पहले एक बार एक कॉइन फेंका तो उसका रिजल्ट देखा फिर एक साथ 5 कॉइन फेंके तो उसके रिजल्ट ये देखे फिर ये 3200 से मल्टीप्लाई है
That's right. Next one. This one now. 8 coins are tossed at a time. 256 times, yeah. So 256 times should be big A. Find the expected frequency of the success. Find mean and standard deviation. छोड़ दो, okay? This part you leave it, okay? Tabulate the results. See. Toss a coin. Head is half. Q is now here you are doing how many times? These are the results of one quarter. Yes. है ना, एक coin है ना, yes. इसका result है. अब ये 8 coin है यार, है ना? Yes. इनके results क्या होंगे? N is equal to 8 ना? Yes. 256 एक दो ये 256 times कर रहे हैं. Yes. लेकिन पहले एक तो करो एक बार. Yes. Now tossing 8 coins, what do you get? You may get 0 head, 1 head, 2 heads, 3 heads, 5 heads, 6 heads, 7 heads and all 8 heads, which is rare but it is possible. ओके, ना जीरो हेड की चांस क्या है? जीरो हेड की चांस है 8c0 हाफ रेस टू जीरो हाफ रेस टू 8 है ना, तो ये 2a 2 रेस टू 8 हो जाएगा. ये 256 है, ऊपर 1 है ना. 8c1 हाफ रेस टू 1 हाफ रेस टू 7 तो अगेन 2 रेस टू 8 256 होगा एंड ये 8 आएगा. 8c1 इज 8. 8c2 हाफ रेस टू 2 हाफ रेस टू 6 क्या आएगा? 28/256. देन 8c3 हाफ रेस टू 3 हाफ रेस टू 5 56/256. 56/256. 8c4 half raised to 4 half raised to 4 again. Plus 70. 8c5 half raised to 5 half raised to 3 56/256. Then 8c6 half raised to 6 half raised to 2 so 28/256. Then 8c7 half raised to 7 half raised to 8/256. And 8c8 half raised to 0 no? Yes. That is 1/256. This is actually probability distribution binomial. This is like that Pascal's triangle. हाँ पास्कल स्ट्रैंगल बाइनोमियल वो पास्कल उसका ही है बाइनोमियल एक्सपेंशन. तो सर 8 का हम सीधा पास्कल ट्रायंगल में से सारी वैल्यूज लिख वो निकालेंगे पर वो याद होना चाहिए ना पूरा ट्रायंगल. हां सर 8c1 8c2 8c3 8c4 वो सेम ही 8c1 लाइंस का है. अब इतना मतलब लिखना नहीं पड़ेगा तो ये सिखाना है रिकॉर्डिंग में तो ऐसे ही होगा ना. कितना आएगा ये टोटल देखो 1 + 8 + 20 256/256 1 आएगा. चेक करो अभी तुम लोग एक बार करते तो ये खेल है तो इसको लेकिन ये तुम लोग कितनी बार खेल रहे हो? 256 टाइम्स. तो मल्टीप्लाई दिस इंटायर थिंग बाय 256 तो एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसीज क्या आगी? 1/256 × 2 = 1 देन यार 8 28 56 70 56 28 8 and 1. ओके फिनिश करो लिखो ये.
See, if we take 14-1, which kind of objective they may ask? If we take 1 to 80 sets of 10 tosses of a fair coin के 10 toss कितनी बार? Set. 1 to 80 sets. In how many sets would you expect 7 heads and 3 tails? तो क्या करो, पहले 10 coin toss करो, है ना? टॉस अ सेट ऑफ 10 कॉइन्स, नो प्रोबेबिलिटी ऑफ 7 हेड्स इज इक्वल टू 10c7 इनटू दैट इज 1024 एंड 120, नो ना दिस इज आउट ऑफ वन सेट, नो एक सेट में से, बट हाउ मेनी सेट्स यू हैव? 1280 sets, no? So expected is 120 upon 1024 into 1280. कितना आता है? 120 divided by 1024 into 1280. Is equal to answer is how much? 150 sets. Okay? Expected is, so this kind of objectives they can ask you. ये हो गया। अब दिस इज वेरी वेरी इंटरेस्टिंग। 17। हाउ मेनी टॉसेस ऑफ अ कॉइन आर नीडेड? यार क्या पूछा है? हाउ मेनी टॉसेस ऑफ अ कॉइन आर नीडेड सो दैट द प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग एटलीस्ट वन हेड इज, probability getting one head is 87.5%. How many tosses are needed? See here. You are tossing a coin. Now head, वापस head के सवाल है. Head is success. Head, non-head is failure. Now you don't know n because they are asking how many times here. Now when you do n times, say, suppose say, if you are tossing n times, hai na? Tossing how many times? N times. Of course, n we don't know. Then success can be 0, 1, 2, 3, up to n, no? Yes. R can be this. Now what probability they have given you? Probability of at least one head. Now at least one head matlab all these things is 0.875. 87.5% means 87.5 divided by 100, that is. So what is the probability of 0 here? Zero point one two five. 0.125 क्या है? जीरो हेड, जीरो हेड की चांस ना। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ आर इज इक्वल टू जीरो इज एन सी जीरो, हाफ रेस टू जीरो, हाफ रेस टू एन इज इक्वल टू 0.125। जीरो हेड का एटलीस्ट वन हेड पूछा तो ये सब हो गया ना, तो जीरो हेड की चांस क्या है? 0.125। नाउ एन सी जीरो वी डोंट नो, एन सी जीरो विल बी यस, इट विल बी वन, वन बाय टू रेस टू जीरो इज वन, दिस विल बिकम वन बाय टू रेस टू एन इज इक्वल टू 0.125। इट मीन्स वन बाय 0.125 इज इक्वल टू टू रेस टू एन, दिस बिकम्स एट, n becomes 3. Okay, n is 3. Write this.
Now, problems on mean and variance of a binomial distribution. Mean of a binomial distribution is mean of a binomial distribution is n into p. Okay? Yes. Then variance of a binomial distribution is npq, and standard deviation is equal to root of kya? npq. These are the stories, and you know p plus q is now here. Comment on the following. For a binomial distribution, mean is 7 and variance is 11. कमेंट करना है इस पे. नाउ मीन इज इक्वल टू एन पी इज इक्वल टू 7 एंड वेरियंस कैन एन पी क्यू इज इक्वल टू 11 गिवन. नाउ एन पी क्यू अपॉन एन पी विल बी 7 बाय 11 ओ सॉरी 11 बाय 7. नाउ दिस बिकम्स व्हाट क्यू इज इक्वल टू 11 बाय 7 which is greater than 1. So the information is incorrect. Q can never be more than 1, no. Yes. P plus Q, both are positive. Yes. And P is also always positive, Q is always positive. So none of them can be greater than 1. Yes. So information is incorrect. Okay? Nineteenth one. For a binomial distribution, the mean is 6 and standard deviation is root 2. Write down all the terms. Now, what are the terms? P, Q, N are the parameters. Now, here what is the information given? Mean is 6 and standard deviation is 2 root 2. So mean is equal to np is equal to 2 and standard deviation is equal to root of npq is equal to root 2, no? Yes. So variance kya hoga? npq is equal to 2, no? Yes. Always divide npq by np. Yes. So that will be 2 by mean is 6, sorry. 2 by 6, no? Yes. It means Q is equal, this is Q, no? Q is equal to 1 by 3, that is 2 by 6, okay? Yes. Now P plus Q is equal to 1. P plus 1 by 3 is equal to 1, therefore P will be what? 2 by 3. 2 by 3. NP is equal to 6. Yes. N into 2 by 3 is equal to 6. If n is equal to 6 into 3 by 2, it is 9. So n is equal to 9, p is equal to 2 by 3, q is equal to 1 by 3. Twentieth sum. Find the binomial distribution whose mean is 9 and variance is 2.25.
मीन इज 9, तो एनपी इज 9 एंड एनपी क्यू इज 2.25. दिस इज वेरियंस इज गिवन डायरेक्ट. सो एनपी क्यू अपॉन एनपी इज इक्वल टू क्यू इज इक्वल टू 2.25 अपॉन 9, दैट विल बी 1/4. 2.25 1/4 होगा. 2.25 टू चार बार करेंगे ना, तो Q इज इक्वल टू 1/4, देखो P इज इक्वल टू व्हाट, 3/4. नाउ N इनटू P इज इक्वल टू 9, इट मींस N इनटू 3/4 इज इक्वल टू 9, तो N इज इक्वल टू व्हाट, 12. गेटिंग दिस? Then 20th first one is not a objective question. इसको छोड़ दो, okay?